نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته سلما تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الذي خلقت بركته بذاته ومحياه وتعالى وعليم بدين ذكري وريا برادران تاریخ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ فخر رشقی انبیاء اللہ. مزید برائے کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن جیسی نعمت عظمت سے سرفراز فرمایا, اپنے کاملین اولیاء کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. یعنی اے لوگو تم ایمان لاؤ. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, اور اپنے ایمان کی حفاظت کرو ظلم سے. اولئک لهم الامن, یہی وہ لوگ ہیں جو امن میں رہیں گے. وہم محتدون, اور وہی فلاح پانے والے ہیں. یعنی صرف ایمان لانا مقصد نہیں ہے, ایمان لا کر اس کو ظلم سے بچانا ہے. تو کیا ہے ایمان پر ظلم کرنا, کیا ہے وہ ہم آپ کو معلوم ہونا. تو تفسیر میں آتا ہے کہ ایمان پر ظلم شرک ہے, شرک جو ہے ایمان پہ ظلم ہے. تو صرف ایمان لانا مقصد نہیں ہے, ایمان لا کے پھر اس کو شرک سے بچانا. تو جب ہم امن میں رہیں گے کہاں پہ, قیامت میں, پھر ہم امن میں رہیں گے اور ہم کامیاب ہوئیں گے. تو ہم اگر یہ سمجھ لیں کہ ہم صرف ایمان لا کے کامیاب ہو گئے تو پھر کامیاب نہیں ہیں ہم, کیونکہ ایمان تو آتا لیکن پھر شرک بھی آتا. تو ہم آپ معلوم ہونا, پہلے تو ہم یہ نہیں سمجھ لیں کہ ایمان کیسا آتا. بہت سارے لوگ تو یہی اس سے ہی دور ہے, لیکن پھر جو ایمان لا رہے ان کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ پھر ان کا ایمان شرک سے صحیح سلامت ہے یا نہیں. یعنی ایمان لانے کے بعد پھر وہ ایمان میں شرک آ گیا کیا, وہ ایمان میں نقص آ گیا کیا, کیونکہ ایمان آنے کے بعد بھی اس میں نقص آ سکتا. تو وہ نقص سے بچنا ہے ہم آپ کو. وہ نقص کیا ہے؟ شرک وہ نقص ہے. تو وہ نقص بچانا ہم آپ کو, کیونکہ اگر ایمان میں نقص ہے تو جیسا پچھلے حلقے میں بات آئی تھی, حضرت قبلہ یہی بات رکھے تھے کہ جو مقصد ہے ہم آپ کو اس دنیا میں آنے کا ایمان ہے اور عمل ہے. تو ہم آپ کو ایمان لانا ہے اور اس ایمان کو حفاظت کے ساتھ لے کر جانا ہے. تو ہم آپ کو معلوم ہے نا, پہلے تو ایمان کیا ہے معلوم ہونا اور شرک کیا ہے معلوم ہونا, تب ہم بچ سکتے شرک سے, پھر ہم کامیاب ہو سکتے, ہم قیامت میں امن کے ساتھ رہ سکتے ہیں. ہم پہلے تو مکمل ایمان کیا ہے اسے غافل ہے, ہم وہی نہیں لا کے ہم سمجھ رہے کہ ہم کامیاب ہیں. پھر اگر ہم ایمان لا بھی لے رہے تو ہم بے فکر ہو جا رہے ہیں, ارے بھائی میں تو ایمان لا لیا, میں تو علم حاصل کر لیا, لیکن اس کے بعد بھی شرک سے بچنا ہے. تو اس میں کیا معلوم ہو رہا ہم آپ کو, شرک سے بچنا ہے تو کیا کرنا ہے ایمان لانے کے بعد. ایمان لانے کے بعد شرک سے بچنا ہے تو تقوی اختیار کرنا پڑتا. جو بھی ہم علم لے رہے ہیں صرف علم تک محدود نہیں ہے وہ, علم کے بعد, کیونکہ جو درجے کلمہ طیبہ کو ہم آپ کو معلوم ہو رہے ہیں وہ کیا ہے, پہلے تو قول لا الہ الا اللہ ہے, پھر علم لا الہ الا اللہ ہے, پھر شغل لا الہ الا اللہ ہے, پھر استقامت لا الہ الا اللہ ہے. صرف ایمان جو ہے, ایمان کا دار و مدار علم سے ہے. علم سے جو ہم آپ بات ہمیشہ معلوم ہوتی کہ علم سے ہم آپ کو ایمان آتا, علم سے تحقیق ہوتی, تحقیق سے تصدیق ہوتی اور اس سے ایمان آتا, لیکن مقصد وہاں آ کے نہیں رک رہا ہم آپ کو. ہم آپ کو کلمہ طیبہ کا مرتبہ استقامت تک جانا ہے, کیونکہ استقامت تک اگر اپن گئے تو ہم جو علم لا الہ الا اللہ حاصل کرے اس پہ ہم ٹک سکتے اور اس کو پاک کرتے رہ سکتے. تو
ये जो दर्जे हम आपको मालूम हो रहे हैं ये कोई मामूली नहीं है, ऐसे समझ के हम सोच के उड़ गए, सुन ले के ख़त्म कर लिए, ये नहीं है मकसद इसका। इसको मालूम करके इस पर टिकना है मकसद हमारा, क्योंकि जो दीन में जो पांच उसूल है वो पांचों उसूल का दारोमदार कलिमे तैयबा पे है। पहला जो उसूल है इस्लाम, उसका दारोमदार कौल ला इलाहा इल्लल्लाह से। जो दूसरा ईमान है उसका दारोमदार इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह से। तीसरा जो एहसान है उसका दारोमदार शौले ला इलाहा इल्लल्लाह से। चौथा जो है तक्वा, उसका दारोमदार इस्तकामत ला इलाहा इल्लल्लाह से। तो इस्तकामत ला इलाहा इल्लल्लाह में वो हासिल हुआ तो तौहीद हासिल होती। अल्लाह के पास मतलूब तो तौहीद है, अल्लाह को तौहीद मतलूब है, फिर कैसा मतलूब, हम कैसा पूरा करना वो मकसद। इस्तकामत ला इलाहा इल्लल्लाह हासिल हुआ तो हम वो मकसद पूरा कर सकते, लेकिन हम इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह के मर्तबे पर आके हम बेफिक्र हो जा रहे हैं कि मैं तो मकसद पूरा कर लिया। हम बेफिक्र हो जा रहे हैं ये सोच के कि अगर मेरे पास इल्म आ गया, किसी और की बात तो नहीं कर सकते, अपन अपनी बात करना है। अगर हम समझ रहे हैं कि अरे मेरे को तो इतना इल्म आ गया, मैं ये इल्म ले लिया, हम बेफिक्र हो जा रहे हैं कि मैं तो मकसद पूरा कर लिया, लेकिन अपन मकसद के अभी शुरू में ही है, मगर हम बेफिक्र हो जा रहे हैं। जाना कहाँ है हमको, हम नहीं समझ रहे। थोड़े लोग जो मुसलमान के मर्तबे पे है, जो कौले ला इलाहा इल्लल्लाह पे है, वो तो इससे महरूम है, लेकिन जो इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह हासिल कर रहे हैं वो भी मकसद तक जाना बोल तो बहुत दूर की बात है। हम यहीं पे बेफिक्र हो जा रहे हैं कि मैं तो इल्मे ला इलाहा हासिल कर लिया, बस मेरे को इतना काफ़ी है अपन समझ रहे, लेकिन वो इतना काफ़ी नहीं है। क्योंकि जो ये जो बात आ रही कि एक तो लोग जो है कौले ला इलाहा इल्लल्लाह पे बेफिक्र होके बैठे हुए कि हमको ज़रूरत ही नहीं है और कुछ भी, कौले ला इलाहा इल्लल्लाह काफ़ी है समझ रहे हमारे लिए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान और मोमिन का फ़र्क इसी से बताया है कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि या रसूलल्लाह मुसलमान और मोमिन में क्या फ़र्क है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन वो नहीं है जो कौले ला इलाहा इल्लल्लाह करता है, और वो नहीं जो मस्जिदों में जमा होता है। यानी सिर्फ कौले ला इलाहा इल्लल्लाह करने से हम मोमिन नहीं बनते, ना मस्जिदों में हम क्यों जमा होते नमाज़ पढ़ने के लिए, तो वो भी पढ़ के हम मोमिन नहीं बन सकते। तो मोमिन बनना क्या है, अगर तुम मोमिन बनना है तो मोमिन कैसा बनते। इसके आगे फरमा रहे कि जब तक तुम मोमिन नहीं बन सकते तो मोमिन बनते कैसा, जब तुम्हारा को मालूम ही नहीं कि कलिमे तैयबा में तुम नफी किसकी कर रहे हैं और तुम इस बात किसकी कर रहे हैं, तुम्हारा को वो ही नहीं मालूम तो तुम मोमिन कैसा बन सकते। तो इस बात से हमको क्या मालूम हो रही कि कलिमे तैयबा में नफी जो करना है और इस बात जो करना है कैसा मालूम होता हमको, इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह से मालूम होता। तो मोमिन और मुसलमान का दर्जा हम समझ रहे कि कुछ भी नहीं है। अगर हम किसी के सामने ईमान की दावत दिए, अगर हम तो हमेशा ईमान की दावत देते क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह है वो तालीम हज़रत क़िबला के वसीले से हमको वो तालीम मिली ईमान की कि ईमान ऐसा है, तो हम लोगों को दावत भी दे सकते कि ये ईमान है। मगर हम अगर सपोज किसी के सामने पेश करें ये दावत, भाई ईमान भी है, ईमान भी लाना है, दीन में मुकदम ईमान है, नहीं है तो कुछ नहीं है, तो उन्हें क्या बोलता, ऐसा कैसा होता भाई, क्या आप क्या बोल रहे, मैं ईमान वाला नहीं हूँ, मैं इतने जो चीज़ें कर रहा हूँ, मैं इतने जो अमल कर रहा हूँ बिना ईमान के कर रहा हूँ क्या। हर किसी को पूछ लो वो यही बोलता, नहीं कोई हमारे को ज़रूरत नहीं है, मतलब उन्हें समझ रहा कि ज़रूरत नहीं है, उन्हें समझ रहा कौले ला इलाहा इल्लल्लाह से ईमान मुकम्मल हो गया समझ रहे। लेकिन इस हदीस की रोशनी में कौले ला इलाहा इल्लल्लाह से हम ईमान वाले बन ही नहीं सकते। जब तक हम इल्मे ला इलाहा हासिल नहीं करेंगे, कलीमे में किसकी नफी हो रही, किसकी इस बात हो रही, इसका हमको इल्म ही नहीं आया, तो हम मोमिन कैसे बनेंगे। अब जो कौले ला इलाहा इल्लल्लाह करने वाला है उन्हें क्या ईमान ले रहा, कलीमे तैयबा से उन्हें सिर्फ इतना ही ईमान ले रहा कि नहीं है कोई माबूद बोल के ईमान ले रहे वो लोग कौले ला इलाहा। क्योंकि अगर इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं आया तो हमको कलीमे में क्या ईमान लेना है वो भी नहीं मालूम होता। जो कौले ला इलाहा इल्लल्लाह करने वाला है उन्हें सिर्फ कलीमे की तर्जुमे से अपना ईमान साबित कर रहा, क्या बोल के कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह ताला के, कौले ला इलाहा वाले को इतना ही तर्जुमा मालूम है। इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह आया तो हम आपको मालूम होता कि कलीमे में नफी माबूद की नहीं हो रही, कलीमे में किसकी नफी हो रही और किसकी इस बात हो रहा वो हम आपको इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह से मालूम होता। तो जब हम मोमिन बनते फिर हम मोमिन बने तो क्या वो मकसद हमारा पूरा हो गया। अगर हम मोमिन के दर्जे पर आ गए, सिर्फ इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह के दर्जे पर ही चाहे हम लोग, लेकिन उसके बाद फिर शौले ला इलाहा इल्लल्लाह के दर्जे पर भी जाना, क्या है शौले ला इलाहा, एहसान है जो हम ईमान में जाने उसको देखना, हम दिखना वो हम, या तो हमको दिखना
या हम देखना वो मर्तबे तक आए तो हम शुक्ले ला इलाहा इल्लल्लाह पे कायम हुए, लेकिन फिर भी हमारा मकसद नहीं पूरा हो रहा। क्यों? देखने दिखने के बाद भी फिर शिर्क आ सकता हमारे अंदर, क्योंकि हम अगर सपोज हमारे पास मिल्कियत का इल्म आ गया, हम अपने आप को अल्लाह की मिल्क समझ रहे हैं, अपने पास जो जो भी है अल्लाह की मिल्क समझ के उसको अमानत के तौर पे देख रहे हैं, लेकिन देखते देखते क्या कभी दिल में ये ख्याल नहीं आ जा सकता कि अरे भाई ये तो मेरा भी है? कभी भी आ सकता, मरने तक बहुत टाइम है। आज अगर अपन देख लिए, आज अपन इल्म आ गया कि अल्लाह मालिक है, अल्लाह बोल रहा अल्लाह मालिक है, उस तमाम सब चीज़ें उसकी मिल्क है, और हम भी ये इल्म हासिल कर लिए, हाउएवर मैं भी मालिक हूँ, मैं भी मिल्क हूँ अल्लाह ताला की, जो कुछ भी मेरे पास है वो अमानत है अल्लाह ताला की, हम देख लिए। लेकिन जैसा हम ज़िंदगी गुजार रहे, जो दुनिया में अपन पड़े हुए हैं, जो दुनिया अपन कमा रहे, जो दुनिया अपन जमा रहे, जो दुनिया अपन रख रहे अपने साथ, वो रखते रखते वो आ जाता अपने दिल में कि अरे ये तो मेरी भी है। दिल में क्या है, नक्स कब आ जाता अपने को क्या मालूम, जब वो छिन जाती तो जब मालूम होता अरे मैं तो इसको अमानत समझ रहा था, अमानत समझ रहा था, लेकिन छिन गई तो जब तकलीफ होती हुई मालूम होता अरे मैं तो अमानत समझ रहा था, मेरी मैं मगर मेरे को तकलीफ हो रही दिल में, अगर उसको कुछ नुकसान हुआ मेरी अमानत कुछ नुकसान हुआ, अगर अमानत रहती, अगर नुकसान हुआ तो दिल को तकलीफ नहीं होना था, लेकिन अगर अपन अमानत देख रहे भी नुकसान हुआ तो होती दिल में तकलीफ, नहीं भी हुई अगर अमानत जा रही तो भी तकलीफ होती, या अमानत नहीं आ रही तो भी तकलीफ होती, अपन देख रहे अमानत मगर दिल में क्या तकलीफ हो रही, आ रही जा रही सब तकलीफ हो रही, फिर अपन समझ रहे मैं तो शुक्ले ला इलाहा इल्लल्लाह पे कायम हो गया, मैं तो देख रहा हूँ अल्लाह ताला की मिल्क देख रहा हूँ, मैं भी दिख रहा हूँ अल्लाह ताला की मिल्क, मगर दिल में तो नक्स आते जा रहा, वो अपने को नहीं समझने आ रहा, तो वो नक्स निकालने के वास्ते इस्तेखामत ला इलाहा इल्लल्लाह आना पड़ता। जो भी अपन एतबार का इल्म हासिल करें उस पर इस्तेखामत होना हमारी, इस्तेखामत होके वो कैसी इस्तेखामत होना, हर आन इस्तेखामत होना अपने को, हर आन रहे तो जब मौत आएगी तो जब भी अपन इस्तेखामत ला इलाहा इल्लल्लाह पे रहेंगे, नहीं मौत आने के टाइम पे अगर नक्स आ गया तो फिर अल्लाह ताला क्या वो ईमान को कबूल करेगा? पूरी ज़िंदगी भी अपन शौकले ला इलाहा इल्लल्लाह में रहे, इस्तेखामत पूरी ज़िंदगी भी इस्तेखामत ला इलाहा इल्लल्लाह में रहे, लेकिन वो वक्त भी अपन गाफिल हो गए तो हर आन अपने को इस्तेखामत होना, वो मर्तबे तक पहुँचे तो हम कामयाब हैं, वो मर्तबे तक पहुँचे तो हम आन तो ही साबित कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो मर्तबा अपने को हासिल करना है। मगर अपन एक तो वो है जो गाफिल है, मगर अपन अहले तरीक होके भी अपन बेफिक्र हो जा रहे कि इल्मे ला इल्ला इल्लल्लाह तक इच काफ़ी है समझ रहे अपन, अपन खाली ये इल्म ले ले रहे बोल ले रहे, अपन बोलने को भी अपन समझ रहे इतना ही है, अब अपन अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास भी है हल्का, मैं भी बोल रहा हूँ, मगर बोलने वाला समझ लेता अरे मैं तो हासिल कर लिया, इस तरह ये भी कैफियत आ जाती इंसान के अंदर कि मैं तो हासिल कर लिया समझते अपन, मैं हासिल करके बोल रहा हूँ समझते, लेकिन अभी वो हासिल नहीं हुआ अपने को, मतलब बोलने का मकसद ये है कि अपन जो हासिल कर रहे हैं अपन भी बेफिक्र नहीं रहना, क्योंकि अपने को मंजिल अपनी मालूम रही तो अपन वो मंजिल तक मेहनत कर सकते हैं, अपन अगर अपनी मंजिल इल्मे ला इलाहा इल्लल्लाह तक ही रखे तो फिर अपन मकसद हासिल नहीं होता अपने को, अपनी मंजिल अपने को इस्तेखामत ला इलाहा इल्लल्लाह तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह तक जाना है, तो वो मकसद हम बना के चले तो हम मेहनत कर सकते, मगर हम जो है नहीं कर रहे वैसी मेहनत, हम उतनी मेहनत नहीं करें। अब हम देख लेना अपनी ज़िंदगी में अपन जितनी दुनिया हासिल करने में मेहनत कर रहे हैं, क्या होती ये दीन हासिल करने में मेहनत कर रहे हैं, क्या अपन जितना दुनिया के वास्ते टाइम दे रहे हैं उतना दीन के वास्ते टाइम कहाँ दे रहे हैं आजकल अपन? अपन ऐसे ही अपन दुनिया में पड़े हुए हैच पड़े हुए, अपन समझ रहे हैं मैं दुनिया में रहते हुए बहुत बड़ा काम कर रहा हूँ समझ रहे अपन, हालांकि अपन दुनिया का काम दुनिया में मेहनत दीन से ज़्यादा कर रहे हैं, लेकिन मैं समझ रहा हूँ मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ दीन में समझ रहे अपन, कैसा वो मकसद हासिल होगा, कैसा अपन इस्तेखामत ला इलाहा इल्लल्लाह तक जाएंगे? अपन ऐसी दुनिया में मेहनत कर रहे हैं, दुनिया कमाने कमाने बहुत मेहनत कर रहे हैं, मगर अपन समझ रहे हाँ बेशक जो मुकद्दर का है वो तो आता, लेकिन अपन कितनी मेहनत कर रहे हैं उस पर भी दारोमदार है ना, अपन किस चीज़ के पीछे मेहनत कर रहे हैं? मुकद्दर का तो आ रहा, मगर अपन उसमें बहुत टाइम दे दे तो उतना टाइम तो दीन से गाफिल ही हो जाते ना, अपन समझ रहे हैं हमें तकदीर का ही है, लेकिन अपन दिन भर उसमें लगा दिए तो फिर अपन क्या ये मकसद हासिल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अपने को मालूम मुकद्दर का है बोले तो अपन मिनिमम से मिनिमम टाइम उसको लगा के देखना कि मुकद्दर का है तो आते ही ना,
मगर अपन वैसा नहीं करते। मिनिमम से मिनिमम टाइम अपन दीन को देखे, ये दुनिया में मैक्सिमम मेहनत करके अपन समझ रहे हैं ये तो मुकद्दर का है, मैं तो मुकद्दर का कमा रहा हूँ भाई, मैं कौन सा हराम कमा रहा हूँ, मैं तो हलाल का कमा रहा हूँ, पूरी दिन मेहनत करके मैं क्या हराम थोड़ी कमा रहा हूँ, हलाल ही कमा रहा हूँ, मगर मुकद्दर का ही है अगर अपने कुर्ता यकीन है तो मिनिमम से मिनिमम टाइम उसमें देखे। बाइक का टाइम अपन दिन में नहीं लगा सकते, लगा सकते मगर अपन नहीं लगाना चाह रहे, क्यों? अपने को अभी भी वो दुनिया की मोहब्बत ही है दिल में, हालांकि अपन समझ रहे हैं मैं अल्लाह के हवाले कर दिया मिल, मगर वो है दिल में मोहब्बत, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की एक निशानियों में ये निशानी फरमाई कि तुम्हारे पास अल्लाह और उसके रसूल से ज़्यादा और कोई चीज़ उससे ज़्यादा महबूब ना हो, ये ईमान की एक निशानी है। लेकिन आज हम जिस चीज़ के पीछे क्यों मेहनत करते हैं, उसकी मोहब्बत हमारे दिल में कहीं ना कहीं है, तो जिसके पीछे हम मेहनत करते हैं, हम जितना टाइम दुनिया के पीछे मेहनत कर रहे हैं उतना टाइम दीन के पीछे तो मेहनत नहीं कर रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे दिल में ये मोहब्बत है दीन की, दुनिया की मोहब्बत है हमारे दिल में, हम समझ रहे नहीं है, लेकिन हमारे को देख लेना अब हम कितना टाइम दे रहे हैं दुनिया के खातिर और कितना टाइम दे रहे हैं दीन के खातिर, हम दीन को तो उतना वक्त नहीं दे रहे जितना दुनिया को दे रहे हैं। लेकिन अब बात इतनी है कि कम से कम हम इतना तो वक्त दे रहे, खाली इतनी ही बात है, अब अपन इतना वक्त दे के अपने आप को ये नहीं समझ लेना ये तक भूलने ला रहे कि मैं इतना कर ले रहा हूँ बोल के, अपन जितना भी कर रहे हैं वो बहुत कम है, लेकिन कम से कम हम ये कोशिश करने वालों में शुमार हमारा हो गया तो हम कामयाब हो जाएंगे, इतना ही सोच लेना है अपने आप को, ये नहीं कि मैं बहुत हासिल कर लिया, मैं पूरा मकसद पूरा कर लिया, ये सोच के अगर रहेंगे तो करने में तो हम पूरी दुनिया कर रहे हैं, मगर फिर दिन में अपन ये सोच रहे हैं कि मैं पूरा दिन कर ले रहा हूँ, मैं पूरा मकसद पूरा कर ले रहा हूँ, ये अगर है तो देख लो अपने अंदर झांक के देख लो, मेरे को तो दिखा इसीलिए मैं ये बात रखा, क्योंकि दुनिया में अपन बहुत मेहनत कर रहे हैं, दिन में उतनी मेहनत नहीं कर रहे, मगर फिर भी अपन ये समझ रहे हैं कि मैं दिन का मकसद पूरा कर ले रहा हूँ, बोलने का मकसद वही है कि अपन दुनिया में तो पूरा वक्त दुनिया में लगा रहे, थोड़ा वक्त दिन को देखे अपन ये समझ रहे कि मैं मकसद पूरा कर लिया दिन का, लेकिन वो मकसद पूरा नहीं, खाली अपन वो मकसद पूरे करने की कोशिश वालों में तो शामिल हो गए, इतना ही अपने को मिल गया कि अल्लाह ताला अपने को इतना तो बोल दिया, अगर अपन वो मकसद तक नहीं पहुंच सके तो कम से कम अल्लाह और उसके रसूल ये बताए कि इन्हें मेरे वास्ते कोशिश तो करा, अल्लाह ताला अगर इतना भी बोल दिया ये इन्हें मेरे काम के वास्ते कोशिश करा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि मैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म दिए मैं उस इल्म के वास्ते इन्हें मेहनत तो करा, खाली उतना भी बोल दिया तो अपने को बस अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमको वो मकसद पूरा जो हो सकता उसके पीछे अभी मेहनत बहुत करना है, मगर वहाँ तक जा सकते हैं अपन, उतना वक्त देना उतना अपने हर आन अपन इस्तकामत लाते रहे तो इंशाल्लाह अपन वो मकसद भी पूरा कर सकते हैं इंशाल्लाह। इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ है कि कहने वाले को भी अमल की तौफीक इनायत फरमाए, सुनने वाले को भी अमल की तौफीक इनायत फरमाए, हर जो अमल की तौफीक इनायत फरमाए उसमें इखलास अता फरमाए, उसमें तेरी रज़ा शामिल है, वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله